हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हो? तो गाइस, आज बात करने वाले हैं 125 के सर्विस के बारे में। ये जो पल्सर 125 सर्विस पर आ जाती है तो इसके क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं आपको बताते हैं। इसका जो है ब्रेक अच्छी तरीके से काम नहीं करता है। फिर उसके बाद जो है इसका इसके चैन से जो है आवाज़ आने लगता है, और इसके इंजन का जो है वाइब्रेशन बढ़ जाता है, और इंजन से भी बहुत आवाज़ आने लगता है। तभी आप समझ जाए कीजिए कि बस सर्विस पर आ चुकी है पल्सर 125, और हमें सर्विस करा लेनी चाहिए। और गाइस, के ब्रेक जो है पूरी तरह से काम नहीं कर रहे हैं क्योंकि सर्विस पर आ चुकी है। ओ गाइस, फ्रंट ब्रेक बहुत ज़्यादा प्रेस करना पड़ता है तब जो कंट्रोल हो रही है। तो गाइस, जैसे कि आपने देखा, सर्विस और आ चुकी है। कौन कौन सा इसमें प्रॉब्लम आ रहा है अभी हमने 50 गियर तक पूरा खींचा, और जो है 105 के आगे जो है जा नहीं रही है। तो यही सब प्रॉब्लम्स इसमें आते हैं सर्विस पर आने पर।